है आप लोगों का लिटिल गेमर्स में। आज हमने खेलने वाले हैं हैप्पी व्हील। तो पिछले वीडियो में देखा मैंने इस अंकल के साथ खेल रहा था, अब मैं इस दुद्दू के साथ खेलूँगा और मैं एक कमाल का चीज़ बताना चाहता हूँ आप लोगों को। आप लोग 1K लाइक्स हो गए तो मेरे चैनल में, तो आप लोगों को लिए माइनक्राफ्ट सीरीज़ लाऊंगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट आपको लाइक करना पड़ेगा, कमेंट करना पड़ेगा और शेयर करना पड़ेगा, और लाइक मतलब बेल आइकन को दबाना पड़ेगा और सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो इतना ही सब कुछ करना है और आप माइनक्राफ्ट सीरीज़ देख सकते हो। तो चलो गाइस प्ले करते हैं। तो फर्स्ट लेवल से शुरू करते हैं इस दद्दू का। हम दद्दू इतना फटीचर कॉस्ट्यूम का पहन के क्यों आया है? ओ भाई तो बाउंस करता, मैंने सोचा ईट होगा, तब चलो जल्दी। ओ भाई क्या इतना भाई साहब, कितना बुरी तरह से मैं मर गया हूँ। इस दद्दू ने पिचक गया एकदम दद्दू। और देख रहे हैं इस हैंडीकैप का चेयर था, वो नहीं आधा बॉडी बचा लिया, इसलिए बचा तो नहीं बट थोड़ा मेरा पैर बच गया। तो ठीक है, फिर से शुरू कर देते हैं। तो लिफ्ट में चढ़ा, अब फुल स्पीड। ओ भाई मैं आगे ही चला जाता। अब लिफ्ट में चलो, अब नीचे जाना पड़ेगा। तो अब फुल स्पीड। ओ भाई बच गए और मेरा पैर सही सलामत है। तो अब इस लकड़ी को तोड़ना पड़ेगा, क्यों लकड़ी ने मतलब इस लकड़ी एक इतना भारी लिफ्ट को कभी रोक सकता है भाई गिरने से, नीचे आने से? मैं नहीं जानता। तो ओ भाई और हम जीत चुके हैं। यह बहुत आसान था इस लेवल को जीतना। तो अब इस लिफ्ट में मतलब ये दूसरा लेवल है, मतलब 2 लेवल है। तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, इस लिफ्ट ने स्लीप के ऊपर जाना पड़ेगा। अरे भाई अबे ओ अब ठीक है भाई। ओ भाई बच गए नहीं बचा मैं। ओ भाई बच गए। अब कोई ओ भाई पत्थर किस लिए भाई? अब ठीक है, दिस इज़ गुड। तो भाई व्हीलचेयर में, ओ भाई बच गए। ओ भाई मैं अच्छा खेल रहा हूँ। फिर इसमें उठना पड़ेगा। कैसे तोड़ दिया, जिस बच्चे का होगा वो बहुत दुख पाएगा। बट एक गेम है, गेम में सब होता है। जैसे डायनासोर के ऊपर से मैंने तो पूरा ओ भाई साहब, अब ओ भाई थोड़ा सा हाथ टूट गया है मेरा, बट कोई नहीं, कोई बात नहीं। तो ओ भाई क्या हुआ? ओ भाई साहब ये क्या हुआ? मुझे जल्दी करना पड़ेगा, फिर से शुरू करना पड़ेगा। तो देख ही सकते हैं, फिर से शुरू करना पड़ेगा। से उस जगह में आ चुके हैं हम। अब डायनासोर के ऊपर से मैं अब बहुत केयरफुली खेलने वाला हूँ। मैं तो उड़ के ही चला जाऊँगा भाई। अब उड़ के ही चला जाऊँगा, मैं उड़ना ही चाहता हूँ। ओ भाई मैं अच्छा खासा उड़ रहा था। अब भाई साहब, इसलिए कहते हैं शॉर्टकट में हमेशा कुछ मुसीबत रहता ही है। देख रही है फिर से भाई साहब, ये तो बहुत स्लो चल रहा है, मतलब ये तो बहुत स्लो चल रहा है। मुझे सुपर स्पीड देना पड़ेगा। मैं आपको स्किप करके दिखा देता हूँ। मैंने पार कर ली। ओ भाई ये मशरूम, मैंने सोचा ये मशरूम कुछ भी नहीं करता, बट मेरा दोनों पैर ही टूट गया। तो ठीक है। अब मैं उड़ने नहीं वाला,
देखिए पैर का जितना भी हिस्सा है वो भी टूट गया। तो हड्डी इतना, ओ भाई सब बच गए बच गए बच गए बच गए। ओए भाई चलो चलो, मतलब ओ भाई साहब जल्दी। ओ अब ठीक है, अब चलो चलो ब्रिज के ऊपर से चलो। बच गए बच गए, नहीं तो ये रॉकेट है एक्चुअली और हम जीत चुके हैं। वो रॉकेट है, मैं वो वापस ज़्यादा देर रुकता तो मैं उड़ जाता। देखा ही था आपने पिछले पिछले इसमें क्या हुआ था, पूरा मैं उड़ा और मैं पूरा पिचक गया था। तो फिर से मतलब मैं 3 लेवल में आ चुका हूँ, नंबर 3 लेवल में आ चुका हूँ। तो भाई अब ठीक है, चलो मैं अच्छा कर रहा हूँ। तो भाई साहब तो अब तेज जाना पड़ेगा। तो अब ठीक है। ओ भाई नहीं, ओ भाई साहब तो ओ नहीं नहीं नहीं, पर कितना बुरी तरह से मैं मर गया। तो ठीक है कोई बात नहीं। तो चलो मैं चलो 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 चलो, ओ भाई चलो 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 चलो। ओ बच गए बच गए बच गए भाई। ओ अच्छा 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 अच्छा, ना भाई ना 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 भाई ना, उड़ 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 मैं सामने की। ओ बच गया भाई। अब देखना पड़ेगा इसको, अच्छी तरह से घूमना पड़ेगा हम लोगों को। ऐसा करके मैं अच्छा कर रहा हूँ। मैं हमेशा यही गलती करता हूँ, तो फिर से मुझे स्टार्ट करना पड़ेगा। तो मैं फिर से शुरू करने वाला हूँ। मैं इसे 2 बार ही खेलूँगा क्योंकि मेरा मतलब मेरे पापा का मोबाइल तो गर्म हो चुका है खेलने मतलब, और इतना मैं नहीं चाहता लॉन्ग वीडियो हो। तो चलो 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 चलो, वो भी वो 2 पैर टूट गया। अच्छा नहीं नहीं नहीं, अच्छा नहीं, बहुत बुरा हो गया मेरे साथ। ओ भाई बच गए बच गए, इतना अच्छा कर चुका हूँ मैं। शाबाश। कुछ आफत तो आएगी, क्या आफत आएगी मुझे नहीं पता, कुछ तो आफत आएगी। क्या आफत आएगी, प्लीज प्लीज भगवान कुछ आफत नहीं हो। ओ भाई चलो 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 आगे चलो चलो भाई चलो चलो। मैं क्या रॉन्ग वे चल रहा है। जीत हासिल कर ली, देख सकते हैं मैंने जीत हासिल कर ली। तो मैं नेक्स्ट लेवल में चलता हूँ। भाई या तो आते ही मर गया। तो ठीक है, मुझे ध्यान से खेलना पड़ेगा। इतना ओवर मतलब इतना ओवर इतना ओवर मतलब क्या बोलूँ आपको, एक्साइटेड ओवर एक्साइटेड नहीं होना है मुझे। देख सकते हैं। ओह नो, बुरी तरह से जब मौत होती है ना इस गेम में, तो बुरी तरह से मौत होती है, एकदम पिचक पिचक के। आप सोच भी नहीं सकती इतना बुरी तरह से मौत होती है। तो चलो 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 भी, बच गए बच गए बच गए बच गए बच गए बच गया भाई। नो मैं हमेशा ओवर एक्साइटेड हो जाता हूँ, इसलिए मैं मर और मैं इस गेम मतलब इस लेवल को एक बार ही खेल लूँगा। तो ठीक है, क्योंकि मेरा पापा का मोबाइल उतना नहीं कर सकता ये पुराना मतलब ओ भाई फिर से भाई साहब। तो ठीक है, मैं दूसरी लेवल में चला जाता हूँ। मैं कितना खेल रहा हूँ भाई, अब मतलब 5 लगता है मुझे। अब ठीक है,
तो ठीक है, क्या होगा मेरे साथ? ये क्या हुआ? समझ नहीं पा रहा हूँ। क्या हो क्या? Oh, my leg! सीसॉ। ओ भैया, सीसॉ मुझे नहीं पसंद। सीसॉ में ओ भाई मेरा वेट भी कम है और मैं सीसॉ में मतलब है प्लीज भाई, मैं मर गया। सकते हैं तो मैं ये लास्ट लेवल खेल रहा हूँ, फिर मैं उतना मतलब मैं नहीं खेलने वाला, क्योंकि इस मोबाइल बहुत गर्म हो चुका है। तो ठीक है। ओ भाई योलो योलो डेंजरस। नीचे रेड, अब ब्लू, फिर मैं मतलब मैं चला चलो चलो खोलो भाई। मेरा पैर लटक रहा है, कब मेरा पैर जमता हो भाई साहब। मतलब ये गोला मतलब गोला तो मुझे नहीं पसंद, बट ये दूसरी गोला से Oh, my leg! मैंने बग बग में मैं गलत मतलब भूल कर दिया। तो आज के लिए इतना ही। तो पिछले वीडियो मतलब आज के लिए इतना ही, तो फिर से मिलते हैं पिछले वीडियो में। आज के लिए तो बाय।